أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا ثم أما بعد إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن عمل لا يرفع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن دینی بھائیو اسلامی ماں اور بہنوں علی وقار مشاہدین اور مشاہدات قابل احترام سامعین اور سامعات اسلامی طریقے سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے ہمیشہ صحت و عافیت سے رکھے اپنے حفظ و امان میں رکھے آج الجامع الصحیح للامام البخاری امام بخاری کی صحیح بخاری کی کتاب الایمان کا پانچواں لیکچر ہے جس میں امام بخاری نے باب قائم کیا ہے باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے تحت جو حدیث لائے ہیں اسی حدیث کو امام بخاری نے عنوان اور باب کے ضمن میں پیش کر رہے ہیں اور اس حدیث کو امام بخاری نے کتاب الایمان میں بھی ذکر کیا ہے اور کتاب الرقاق یا کتاب الرقاق میں باب الانتہاء عن المعاصی کے عنوان سے ایک باب قائم کیا ہے کتاب الرقاق میں وہاں پر بھی اس حدیث کو امام بخاری نے ذکر کیا ہے چلیے پہلے کتاب الایمان کی روایت پڑھتے ہیں قال حدثنا آدم بن ابی ایاس قال حدثنا شعبہ عن عبد اللہ بن ابی السفر واسماعیل بن ابی خالد عن الشعبی عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه
इसी रिवायत को इमाम बुखारी ने सही बुखारी के अलावा इमाम बुखारी की एक और से हदीस की किताब है अल अदबुल मुफरद, और इस हदीस को शेख अल्बानी ने सही कहा है। उसमें इस हदीस का उरूद सबब बयान किया गया है, उसको भी आपके सामने पढ़ते हैं। عن الشعبي قال جاء رجل الى عبد الله بن عمرو بن عاص وعنده القوم جلوس يتخطى اليه فمنعوه فقال اترك الرجل، فجاء حتى جلس اليه فقال اخبرني بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه। इसी तरीके से इस रिवायत को इमाम मुस्लिम ने भी रिवायत किया है, लेकिन इमाम मुस्लिम ने जो बाब कायम किया है बाब बयान तफाजुल इस्लाम व अय उमूरिही अफदल, लेकिन वहां रावी हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन عاص کے بجائے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ عن جابر يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده۔ اسی طریقے سے سنن ابھی ابو عیسیٰ ترمذی میں بھی حدیث ہے، اور وہاں الفاظ اس حدیث کے اس طرح سے ہیں، اور وہاں راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده۔ اتنے الفاظ تو صحیح مسلم میں بھی ہیں، صحیح بخاری میں بھی ہیں، لیکن آگے جو الفاظ آ رہے ہیں حدیث کے وہ صرف مسند احمد میں ہیں اور جامع ترمذی میں ہیں اور دیگر سنن کی کتابوں میں ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں نہیں۔ والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم۔ اور امام ترمذی کہتے ہیں کہ هذا حديث حسن صحيح، اور یہ بھی روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو صحیح بخاری میں دوسرے باب میں امام بخاری نے یہ الفاظ دوسرے روایت میں ذکر کیے ہیں۔ عن النبي صلى الله عليه وسلم انه سئل اي المسلمين افضل على من سلم المسلمون من لسانه ويده۔ تو یہ حدیث کی مختلف کتابوں میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص، حضرت ابو موسیٰ اشعری، حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے۔ امام بخاری نے کتاب الایمان میں ایک اور باب قائم کیا ہے، اس کے تحت بھی اس حدیث کو ذکر کیا ہے، لیکن وہاں الگ مسئلہ ثابت کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہاں الگ مسئلہ بیان کرنا چاہتے ہیں۔ وہاں بھی راوی حضرت صحابہ میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص ہی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عن ابی الخیر انہ سمع عبداللہ ابن عمر بن العاص یقول ان رجلا سأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای المسلمین خیر۔ پہلی جو روایت گزری ای الاسلام افضل، ای المسلمین خیر، قال من سلم المسلمون من لسانه ویدی۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ ای المسلمین خیر، اس کے جواب میں آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویدی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کی روایت جو کتاب الایمان میں ہی ہے باب ای الاسلام افضل، تو اس میں یہ الفاظ ہیں عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ ای الاسلام افضل قال من سلم المسلمون من لسانه ویدی۔ تو ان تمام روایتوں کا خلاصہ ترجمہ یہ ہے، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص پہلی حدیث جو کتاب الایمان میں ہے، امام شافعی ان سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کا بیان ہے کہ وہ نبی اکرم کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے
मुसलमान वो है जिसके हाथ और उसके जुबान से, जिसके जुबान और उसके हाथ से दूसरे तमाम मुसलमान महफूज रहे। और मुहाजिर वो है हिजरत करने वाला अल्लाह के राह में, जो हकीकत में जिसने गुनाहों से अपने आप को रोके रखा, दूर रखा, गुनाहों से इज्तनाब किया, एतराज किया, अपने आप को बचाए रखा। और अलादब अल मुफरद में, सहीह अलादब अल मुफरद में जिसकी तखरीज शेख अल्बानी ने की है और हदीस सही है, कहते हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस की हदीस की मजलिस थी, लोग बैठे हुए थे और आपके इल्म के लिए वक्त की तंगी की वजह से हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस के बारे में मैं आपको उनका तर्जमा हयात या सवाल हयात बयान नहीं कर सकता। मुख्तसर ये कि सन 8 हिजरी में हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस मुसलमान हुए और उनके बारे में कहा गया कि बड़ी संजीदगी के बाद बहुत सोच समझ कर इस्लाम को के तमाम हकायक को जान कर समझ कर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। और इस्लाम कबूल करने के बाद बहुत से उन्होंने मारके लड़े और फातह मिस्र और फातह फलस्तीन के हिस्से से दुनिया में जाने और माने और मशहूर हैं। तो हजरत अबू हुरैरा खुद हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस के बारे में कहते हैं कि सहाबा किराम ने सबसे ज्यादा, अगर हदीस किसी को याद थी, किसी के पास मौजूद थी अल्लाह के नबी की, तो वो हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस हैं। उनके सिवा किसी मुझसे ज्यादा अल्लाह के नबी की हदीसों को जानने वाला हाफिज हदीस नहीं। और उसकी वजह वो बयान करते थे कि वो लिखा करते थे, मैं लिखा नहीं करता था। हजरत अबू हुरैरा के हदीसों के मशहूर होने और फैलने की वजह यह है कि हजरत अबू हुरैरा मदीने में मुकीम थे, मदीना सारे आलम इस्लाम की ज़ियारतगाह थी। यहाँ लोग दूर दूर से जो हज और उमरे के लिए आते थे तो मदीने की ज़ियारत के लिए पहुँचते थे और वहाँ उनकी हदीस की मजलिसों में शरीक होकर उनसे हदीस का इस्तेफादा करके हदीस सुनकर जाते थे। सारी दुनिया में उनकी हदीसें फैली। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस सहाबा में चार सहाबा अबादिल अरबा के नाम से मशहूर हैं, अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, अब्दुल्ला बिन जुबैर, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन। तो ये चारों सहाबा बड़े मशहूर हैं जिनको अबादिल अरबा कहा जाता है, उसमें अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस भी एक हैं। और तमाम सहाबा में हदीस का इल्म सबसे ज्यादा हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस को था, ये इसका इतराफ कौन करते हैं? हजरत अबू हुरैरा, जिनसे 5374 हदीसें मरवी हैं। बहरहाल इस हदीस का मफहूम ये है, वो कहते हैं कि उनकी मजलिस में एक शख्स आया तो मजलिस में बैठे हुए लोगों को फलांगता हुआ आगे बढ़ रहा था, तो लोगों ने मना किया उसको। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस ने कहा, छोड़ो, उसको आने दो, वो मजलिस के आदाब से नाशना है। जब वो करीब आया तो उसने कहा कि मुझे कोई ऐसी हदीस सुनाइए जो आपने अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। तो मौका की मुनासिबत से कि उनको उस आदमी को हदीस भी सुनाए और एक सबक भी सिखाए, आपने फरमाया मैंने अल्लाह के नबी को सुना है कि अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी वल मुहाजिरु मन हजरा मा नहा अल्लाहु अन्हु। मुसलमान वो है जिसके जुबान और हाथ से किसी मुसलमान को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अब तुम मजलिस में बैठे हो, लोगों को फैलांग के आ रहे हो, तो लोगों को तकलीफ हो रही है, इसीलिए तुम्हें मना कर रहे थे कि तुम आगे मत बढ़ो, मजलिस के आदाब का ख्याल रखो। हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस को डांटने के बजाय, जजर तौबीख करने के बजाय, जोर से बुलंद आवाज में उनको तालीम देने के बजाय बड़े अदब से कहा कि उसको आने दो, क्योंकि वो मजलिस के आदाब से ना आशना शख्स है,
उसको जब बताया जाएगा तो आइंदा नहीं करेगा। तो पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर बिन आस ने उस आदमी को सुनाया। ये रिवायत सही बुखारी में नहीं है, इमाम बुखारी की एक हदीस की किताब है, बहुत सारी हदीस की किताबें इमाम बुखारी के, सही बुखारी के अलावा, उसमें अदब अल मुफरत में ये सही रिवायत है, शेख अल्बानी ने इसको सही कहा है। तिरमिजी की रिवायत में इस रिवायत के बाद वल मुमिनु मन अमिनहु अन्नास अला दिमाइहिम व अमवालिहिम, मुसलमान वो है, ये अल्फाज अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमुना मिन लिसानी वयदी, सलमान वो है जिसके जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। मोमिन वो है कि लोग उससे अपने अमवाल और खून के बारे में मुतमईन रहें, बेखौफ रहें, लोगों को अपने अमवाल और अपने खून की कोई खौफ और परेशानी ना हो उस आदमी की वजह से। लोग ये समझें कि हमारा हमारी इज्जत हमारे माल हमारे खून इस शख्स के महफूज हैं, ये हमारा कोई नुकसान नहीं करेगा, जानी और माली हमारा कोई नुकसान नहीं करेगा। तो चलिए इस हदीस के फवायद, पहली चीज इस हदीस की अहमियत क्या है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक खास खसूसियत थी, बहुत खसूसियत थी आपकी, आपके खसाइस खसाइस नबवी पर बड़ी बड़ी जखीम किताबें लिखी गई हैं। अल खसाइस अल कुबरा के उनवान से इमाम सुयुती ने बड़ी जखीम किताब लिखी है कई जिल्दों में। तो ये आपकी खसूसियत थी, सही बुखारी और मुस्लिम में रिवायत मौजूद है कि उतीतु खमसन लम युअतहुन्ना नबियुन क़ब्ल मिन क़ब्ली, मुझे पांच ऐसी खसूसियात से नवाजा गया है, किसी और नबी को मुझसे पहले वो खसूसियात नहीं दी गई थी, वो भी मुझ में है, वो दूसरे और नबियों को नहीं दी गई थी। उनमें से एक खसूसियत ये थी, उतीतु जवामी अल कलिम, मुझे अल्लाह ताला ने बड़ा फसीह और बलीग बनाया, मुख्तसर से अल्फाज में बहुत कुछ मानी और मारिफ और मफाहिम और मतालिब वाले कलिमात मुझसे अल्लाह ताला कहलवाता है। तो ये हदीस उन्हीं में से एक, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमुना मिन लिसानी वयदी, मुख्तसर से अल्फाज में यूं कहिए कि एक बड़े समंदर को कोसे में भर दिया गया, इतनी मानी। और इस हदीस के आप गौर करेंगे, इसमें तदब्बुर करेंगे, उसके फवायद आपको आप पर वाजे होते जाएंगे। इस हदीस में दीन इस्लाम का एक बुनियादी जाब्ता, उसूली कानूनी जाब्ता बयान किया गया है, वो यह है कि हमारी जात से किसी भी दूसरे शख्स को किसी भी किस्म का कोई भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। एक मुसलमान को कामिल मुसलमान बनने के लिए, एक मुसलमान को मिसाली मुसलमान बनने के लिए, एक मोमिन को हकीकी मोमिन बनने के लिए चंद अहम तरीन खूबियों की जरूरत होती है, चंद औसाफ हमीदा से उसे मुतसिफ होने की जरूरत होती है। और इस्लाम की आला इस्लामी जो अकदार हैं उनका हामिल होना जरूरी होता है, और बहुत सारे गैर जरूरी लायानी उमूर को तर्क करना भी लाजमी होता है। और साथ ही साथ इस बात का भी ख्याल रखा जाना चाहिए कि हमारा वजूद, हमारी जात तमाम बनी नौ इंसान के लिए, बल्कि सभी जानदारों के लिए, सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, तमाम मखलूकात के लिए रहमत साबित हो, नफा बख्श साबित हो। किसी भी जानदार किसी भी इंसान के हक में हमारा वजूद नुकसानदेह या जरर रसान साबित ना हो। और अगर हमने ना हक किसी दूसरे मुसलमान या किसी भी इंसान या किसी भी जानदार को अजियत पहुंचाया या अजियत पहुंचाएंगे या अजियत पहुंचाने का आजमी मुसम्मम या पुख्ता इरादा कर लेंगे, तो उसी कदर हमारे ईमान और इस्लाम में नक्स और कमी वाकई होगी। तो यहाँ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, ईमान और इस्लाम में कमी और बेशी हो सकती है, और ईमान और इस्लाम दोनों एक ही चीज के दो नाम हैं, दोनों एक ही चीज के अलग अलग नाम हैं, और हकीकत उनकी उखरवी नजात के एतबार से एक ही है। और यह भी अपनी जगह एक मुसलमा सच्चाई है
कि जिस कदर हमारी जात और शख्सियत से दूसरों को फायदा पहुंचेगा, नफा पहुंचेगा, हमारे दीन और इस्लाम में, हमारे दीन और ईमान में कमाल पैदा होगा, हमारा दीन और ईमान तरक्की करेगा, उसमें इजाफा होगा, दीन और ईमान को तकवीत मिलेगी, उसे तवानाई हासिल होगी। अल्फाज दीगर इमाम बुखारी के कहना चाहते हैं कि ईमान की सही तारीफ में आमाल की तासीर मुसल्लमा है। ईमान की तारीफ के कितने अरकान हैं? तीन, इकरार लिसानी, तस्दीक कल्बी और अमल से सबूत या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबिक। तो मालूम हुआ कि आमाल ईमान की सही तारीफ के जो तीन अरकान है उसमें दाखिल और शामिल हैं। अली औकार मुशाहिदीन और मुशाहिदात और काबिल एहतराम सामीन और सामियात, चलिए आज हम और आप अपना जायजा लेकर देखते हैं कि कहाँ तक हम और आप अपने मुस्लिम माशरे के लिए, तमाम बनी नौ इंसान के लिए, बल्कि तमाम मखलूकात के लिए, कायनात के लिए हमारा वजूद नफा बख्श साबित हो रहा है। कहीं हमारी जात से किसी को तकलीफ तो नहीं पहुंच रही? हम जायजा लेंगे तो पता चलेगा। कहीं हमारे समाज को हमारी जुबान और कलम और किरदार से शिकायतें और गिले तो नहीं? हमारे लेन देन और मामला से किसी को शिकवा और शिकायत तो नहीं? कहीं समाज को हमारे अखलाक और किरदार की वजह से शिकवा और गिला तो नहीं? अगर किसी को हमसे वाकई शिकायतें हैं, गिले हैं, और संजीदगी के साथ, ठंडे दिमाग के साथ, ठंडे दिल के साथ जायजा लेकर देखने की जरूरत है। और जायजा लेकर सिर्फ बैठना नहीं है, सिद्क दिल से तौबा करें। तौबा का जो सही तरीका है उस तरीके से तौबा करेंगे तो दुनिया ही में माफी तलब कर लेंगे तो आखिरत में हमें अपनी नेकियां जालिम मजलूमों को देने की नौबत नहीं आएगी। अच्छा, इस हदीस को इमाम बुखारी ने किताबुल ईमान में क्यों लाए, उनका क्या मकसद है, अहम मकसद क्या है इस किताब को, इस हदीस को किताबुल ईमान में जिक्र करने का? और मैंने आपको बताया शुरू दर्स के आगाज में इमाम बुखारी ने इस हदीस का दूसरा हिस्सा खास तौर से, पहला हिस्सा भी किताबुल अदब में भी जिक्र किया है इमाम बुखारी ने। और यहाँ इमाम बुखारी किताबुल ईमान में लाकर इस हदीस से मुर्जिया का फिरका, ये एक फिरका नहीं है, मुर्जिया जब हम कहते हैं तो ये 10 फिरके थे बड़े बड़े, और वक्त और जमाने के साथ साथ उनका फिरकों की शक्ल खत्म हो चुकी है, लेकिन इस वक्त उनका मनहज, उनका तर्ज अमल, उनकी फिक्र आज भी लोगों के अंदर मौजूद है, अमल के अंदर आज मुस्तकिल एक फिरके की शक्ल में, गुरु की शक्ल में वो मौजूद नहीं है रोए जमीन पर, लेकिन वो फिक्र जो मुर्जिया के 10 फिरकों ने मुख्तलिफ अलग अलग जमाने में फिक्र छोड़ के गए हैं, गुमराह फिक्र, वो फिक्र आज भी मौजूद है, बेअमली की शक्ल में, बदअमली की शक्ल में, बदकिरदारी की शक्ल में, जो सैलाब, एक सैलाब रवा उठ खड़ा हुआ है इस गुमराह फिरके की वजह से। क्योंकि उन्होंने क्या कहा ईमान की तारीफ में, ईमान सिर्फ इकरार का नाम, या दूसरी जगह ये भी कहा कि ईमान सिर्फ तस्दीक का नाम, अगर दिल में तस्दीक है तो बस अमल की कोई जरूरत नहीं। ईमान से अलग, ईमान का रिश्ता, ईमान से अमल का रिश्ता काट के रख दिया, जुदा कर दिया, बल्कि उसकी तासीर के बारे में कहते हैं कि उसकी कोई तासीर नहीं है, अमल की जरूरत ही नहीं है, चंदा जरूरत ही नहीं कहते हैं अमल की, अमल कर लो ना कर लो, जितने भी मर्जी करे, ईमान अगर तुमने जुबान से इकरार कर लिया तो फिर नजात तुम्हारी यकीनी है, चाहे जितनी भी तुमसे गुनाह सरजद हो, कोई उस ईमान पर कोई असरअंदाज नहीं होंगे। तो ये मुर्जिया की गलत मौकिफ की तरदीद करना चाहते हैं इमाम बुखारी। मैंने
जब सही बुखारी का दौरा शुरू हुआ था तो पहले जो पहले दिन का हमारा लेक्चर था दर्स था उसमें आपको बताया था कि किताबुल ईमान के लिखने के इमाम बुखारी के पांच बुनियादी मकसद हैं। तो उसमें एक बुनियादी मकसद ये भी है कि किताबुल ईमान की सही तारीफ के अरकान का तायुन करके लोगों को ये बताना कि ईमान में अमल दाखिल और शामिल है, उसकी सख्त ज़रूरत है, उसके बल्कि ये रुकन है, ईमान की तारीफ का अमल रुकन है, उसके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होगा। अगर हम सिर्फ कहेंगे कि ईमान इकरार का नाम है या ईमान सिर्फ तस्दीक का नाम है तो माशरे में बेअमली, बदकिरदारी और का एक तूफान उठेगा और इस्लामी माशरे में बेअमली का एक सैर रवा और फसाद बिगाड़ नाकाबिले बर्दाश्त हद तक हुआ आपकी शक्ल इख्तियार करेगा। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ईमान का अमल के साथ जो गहरा ताल्लुक है, एक रिश्ता है, उस रिश्ते को साबित करने के लिए हदीस किताबुल ईमान में लाए। और साथ ही साथ इमाम बुखारी ये भी साबित करना चाहते हैं, जैसा कि हमने पहले हदीस जब हम पढ़ रहे थे तो आपको बता रहे थे, दूसरी हदीस जब पढ़ रहे थे तो बताया कि पहली हदीस इमाम बुखारी ने किताबुल ईमान में बाब बुनियल इस्लाम वाला खम्स शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह इस्लाम के पांच अरकान का तस्करा किया पहली हदीस में। कई लोग ये ना समझ बैठे हैं कि इस्लाम सिर्फ पांच अरकान का नाम ही है, ईमान के जो अरकान है, इस्लाम के जो अरकान है यही इस्लाम है, बाकी इस्लाम में और इसमें कोई किसी चीज के अमल की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं, मैं बुखारी साबित करना चाहते हैं कि ईमान के पांच बुनियादी अरकान के अलावा भी कुछ नेक आदतें हैं, कुछ पाकीज़ा खसाइल हैं, कुछ महमूद और सिफात हमीदा हैं जिनके बगैर इंसान हकीकी और मिसाली मुसलमान नहीं बन सकता। हकीकी और मिसाली मुसलमान बनने के लिए, हकीकी मोमिन बनने के लिए, मोमिन एक मुसलमान को उसका अपना मिसाली किरदार साबित करने के लिए उन पाकीज़ा अखलाकी किरदार को अपनाना पड़ेगा। हदीस का मतलब है कि मुसलमान में इस्लाम की कोई तो इम्तियाजी शान होनी चाहिए, कोई नुमाया खूबी होनी चाहिए, कम अज कम मुसलमान होने की हैसियत से खुद सलामत रवि की चाल चले और दूसरों को कोई तकलीफ न पहुंचाए, अपने वजूद से दूसरे किसी को कोई अजियत न पहुंचाए। एक हदीस में जो आगे आ रही है सुनन इब्ने माजा की हदीस है, ला दरर वला दिरार, हम नुकसान पहुंचाने में पहल भी नहीं करें किसी को और न किसी को हमें नुकसान पहुंचाने दें, न खुद नुकसान उठाए न किसी को नुकसान पहुंचाए। हदीस में जो जिक्र किया गया है, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, हाथों का जिक्र किया गया है, जुबान का जिक्र किया गया है। तो जुबान और हाथ से ईजा पहुंचाने का, इस हदीस में ईजा न पहुंचाने का हुक्म, इस हदीस में जुबान और हाथ से, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इन्हीं चीजों से हम ईजा पहुंचाते हैं, बल्कि जुबान और हाथ के अलावा अगर कोई अपने पैरों से लात मारता है किसी को ये भी तो ईजा पहुंचाना ही है। बल्कि कभी कभी लातों से ज्यादा, हाथों से ज्यादा लात की ईजा बड़ी संगीन किस्म की होती है। तो मालूम ये हुआ कि हाथ और जुबान का जो यहाँ तज़किरा किया गया है वो अक्सर इन्हीं चीजों से नुकसान पहुंचता है। तो मुतलक तौर पर ईजा रसानी चाहे वो हाथ से हो, पैर से हो, आंखों के इशारे से हो, आप किसी के बारे में मुस्बत अंदाज में सोचने के बजाय मनफी अंदाज में सोचकर उसके बारे में बदगुमानी में मुब्तला होना ये भी, और किसी के सामने किसी का गलत तरीके से तज़करा करना ये भी इज़ा रसानी में। इन दोनों आज़ा को, जुबान और हाथ को मुकद्दम इसलिए किया गया है कि नुकसान का ताल्लुक हाथ के मुकाबले में जुबान से ज्यादा होता है और उसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती,
अल्लाह ने जुबान को बगैर हड्डी के पैदा किया और उसको कहाँ रखा है, आप जरा गौर करें अपने बारे में। दांतों की जो हड्डियां, दांतों में जो हड्डी होती बड़ी मजबूत मजबूत खोल के दरमियान जुबान को महफूज रख, और ये जुबान बजायर गोश्त का एक छोटा सा टुकड़ा है, इंसानी जिस्म का एक हिस्सा है, और इसमें कोई हड्डी नहीं है और बहुत तेजी से वो हरकत भी करती है, और ये जुबान अल्लाह के कुदरत का एक इंतहाई अजीम शान करिश्मा और नहायत अजीम शान शाहकार भी है। इसी जुबान से 17 जगह से हमारे जो जुबान से हम जो बोली बोलते हैं, कोई भी बोली 17 जगह से हरूफ निकलते हैं, और इस जुबान में अल्लाह ताला ने 10,000 टेस्ट ट्यूब जायका खाने बनाए। आदमी मीठा खट्टा कड़वा खारी शीरीन तल्ख जो भी ये चखता है तो चखते ही 7-8 रास्तों से जुबान केमिकल मवाद खारिज करना शुरू करती है, उससे उसको जायका महसूस होता है। तो बहर कैफ मालूम ये हुआ कि ये जुबान का जो नुकसान है हाथ और पैर और दूसरे आज़ा के मुकाबले में बहुत ज़्यादा नुकसान इससे पहुंचता है। बाज़ औक़ात एक ही कलमे से पूरी कौम पूरी इंसानियत को नुकसान पहुंचाया जाता है, जबकि हाथ से सिर्फ उसे नुकसान पहुंचता है जो सामने मौजूद हो। जुबान से गाली गलौज आदमी करता है, सब शतम आदमी करता है, गीबत करता है, चुगली करता है, और जुबान से मुख्तलिफ किस्म के नाशायस्ता गैर महजबाना अल्फाज बोल कर भी दूसरों को अजियत पहुँचाई जाती है। जुबान से बदगोई की जाती है, हाथ की जो बुराइयाँ हैं वो चोरी है, डाका है, लूट मार है, कत्लो गारत है, मारपीट है, ये हाथ के यानी समझिए कि अजियत रसानियाँ हैं। लेकिन हदीस में अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमूना, मुसलमान वो है जिसके अजियत से मुसलमान महफूज रहें, उसके जुबान और हाथ की अजियत से मुसलमान महफूज रहें, तो क्या गैर मुस्लिम को अजियत देना जायज है? ये जो कैद लगाई गई मुसलमानों के इस कैद से ये साबित नहीं होता कि गैर मुस्लिमों को हम जुबान से जो चाहे बोले, हाथ से जिस तरीके से चाहे उसको मारे पीटे तकलीफ दें, नहीं, बल्कि मुसलमान तो हर किसी का खैर खा होता है, हर किसी का खैर अंदेश होता है, मुखलिस होता है, वो नसब या रंग व नस्ल या दीन और मजहब को तलाश नहीं करता, बल्कि इंसानी ताल्लुक ही की बुनियाद पे वो दूसरे से मामला करता है। जान इंसान तो इंसान, जानवरों के साथ भी वो जानवरों को अजियत देना पसंद नहीं करते जिसके अंदर दीन और ईमान है। तो मेरे भाई दूसरी एक रिवायत में एक मुसलमान वो है जिससे तमाम लोग महफूज रहे, जिसके तकलीफ से तमाम लोग, तमाम लोगों में सभी आ गए, मुसलमान भी गैर मुसलमान भी। ये मिसनद अहमद की रिवायत। तो मालूम ये हुआ कि इस्लाम का हमसे ये मुतालबा है कि हम बिना वजह किसी गैर मुस्लिम को भी सताएं नहीं, उस पर दस्त दराज ना करें, बल्कि उसके साथ भी इंसानी रिश्ते की बुनियाद पर हुस्न अखलाक का रवादारी के साथ पेश आए। हदीस में वल मुहाजिरु मन हजरा मा अल्लाह, मुहाजिर वो है जो अल्लाह की मना करदा चीजों से रुके। हिजरत असल में कहते हैं तरके वतन को, माल और दौलत घर और बार और वतन को छोड़कर दीन की खातिर अपने ईमान को बचाने की खातिर आदमी अपने वतन को छोड़ता है तो इसका नाम है हिजरत। लेकिन वतन को क्यों छोड़े आदमी अगर वहां दीन पर अमल करना मुश्किल हो, नमाज उसको पढ़ने नहीं दिया जा रहा है और रोजा उसको रखने नहीं दिया जा रहा है, इस्लाम के अहकाम पर अमल करने पे उसको पाबंदियां लगाई जा रही हैं, तो ऐसे जगह से हिजरत करने का हुक्म है और ऐसे जगह को खैर बात कहना ही बेहतर होता है। हिजरत दो तरह की होती है, एक जाहिरी और बातिनी। हिजरत की कितने किस्में हैं?
दो हैं, एक जाहिरी बातिनी। जाहिरी जो हिजरत है वो तर्क वतन है, आपको दीन के खातिर माल को छोड़ना पड़े। साहबे किराम ने अपनी दौलत को कुर्बान कर दिया, अपने वतन को छोड़ दिया। मक्के में पैदा हुए थे, खुद अल्लाह के नबी मक्का को छोड़ते वक्त एक बुलंद मक्के की एक टेके पे पहाड़ी चोटी पे पहुंच कर खड़े होके मक्के से खिताब किया, ए मक्का मैं आज तेरी सर महबूब सरजमीन को छोड़ने पे मजबूर हूँ, मुझे अगर यहाँ से निकाला ना जाता तो मैं कभी इस सरजमीन से नहीं निकलता। तो तर्क वतन हिजरत ये जाहिरी हिजरत है, बातिनी हिजरत यह है कि आदमी अल्लाह की मना करदा चीजों को छोड़ दे। अल्लाह ने झूठ बोलने से मना किया छोड़ दें, शराब पीने से मना किया छोड़ दें, जिना करने से मना किया छोड़ दें, धोखा देने से मना किया छोड़ दें, फरेबकारी मुलम्मा साजी से मना किया छोड़ दें, रिश्वत लेने और देने से मना किया छोड़ दें, सूदी कारोबार सूदी लेन देन से मना किया है उसको छोड़ दें। ये है मानवीय हिजरत, बातिनी हिजरत। जाहिरी मानवी हिजरत ये है कि हम वतन को छोड़ते हैं। हदीस का जो दूसरा टुकड़ा है वल मुहाजिरु मन हजर मान अल्लाह, हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी में लिखा है कि इस दूसरे हिस्से के दो अगराज और मकासिद हैं। इमाम बुखारी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो फरमाया अल मुहाजिरु मन हजर मान अल्लाह, इस हिस्से के दो अगराज और मकासिद हैं। पहली गरज ये है या पहला हदफ और मकसद ये है, मुहाजरीन को तंबी करना मकसूद है कि तुम्हारा सिर्फ हिजरत कर लेना काफी नहीं, ठीक है तुमने अपने वतन को छोड़ा, अपने माल दौलत को छोड़ा, घर बार को छोड़ा, कभी तुम्हारे बीवी बच्चे मुसलमान नहीं है तो उनको भी छोड़ के निकल गए अल्लाह के दीन के खातिर, अपने ईमान की हिफाजत की खातिर। वतन छोड़कर आना इतना ही काफी नहीं है, बल्कि हिजरत के बाद गुनाहों से बचना, अपने आप को मासियतों से दूर रखना, ना अल्लाह की ना फरमानियों से बचाए रखना, ये असल अल्लाह की रजा को पाने का असल मकसूद है। एक मुसलमान के बुनियाद जिंदगी के बुनियादी जो मकसद हैं वो कितने हैं बोलो? तीन हैं। पहला बुनियादी मकसद और ये जिंदगी भर रहेगा अल्लाह की रजा को पाना। अल्लाह कैसे राजी होता है, अल्लाह किन चीजों को पसंद करता है उन चीजों को हम पसंद करें, अल्लाह किन जिन चीजों को ना पसंद करता है उन चीजों को हम भी ना पसंद करें, अल्लाह गुनाहों को ना पसंद करता है उसको छोड़ दें, अल्लाह ताला नेकी को नेक अमल को पसंद करता है वो करते जाएं। तो मालूम हुआ कि गुनाहों को से परहेज करना अल्लाह की रजा का बायस है। दूसरा मुसलमान की जिंदगी का बुनियादी मकसद अल्लाह को राजी करके अल्लाह की जन्नत को पाना है, बल्कि जन्नत को पाने से पहले जहन्नम से अपने आप को बचाने की कोशिश करना है। और उसके बाद जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिला उसको मिल गया, परवाने जन्नत के उसको मिल गए तो वो कामयाब हो गया। तो अल्लाह की रजा के बाद ही जहन्नम से आजादी का परवाना मिलता है और अल्लाह की रजा के बाद ही जन्नत में दाखिले का टिकट भी मिलता है। तो मेरे भाइयों ये है बुनियाद, पहला बुनियादी मकसद इस हदीस के इस हिस्से का। दूसरा जो मकसद और गरज है, उन लोगों को तसल्ली देना भी मकसूद है जो किसी वजह से हिजरत नहीं कर सके, अपने ही जगह पर रहकर नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, हज कर रहे हैं, और उनको तसल्ली देना है कि हिजरत के इतने लोग कभी कभी सोचते थे कि इतने बड़े सवाब से अजर से महरूम हो गए तो हमारा क्या होगा। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताना चाहते हैं हदीस के इस टुकड़े से इस हिस्से से, असल हिजरत ये नहीं कि आदमी वतन छोड़कर दूसरे वतन में चला जाए, असल जहाँ कहीं भी वो है गुनाहों से अपने आप को बचाता रहे, अल्लाह की मना करदा चीजों से अपने आप को महफूज रखे, मनहियत से जवाबिर से और गुनाहों के कामों से मासियतों से महफूज रखे, तो ये हिजरत की ये फजीलत उसको हर वक्त हासिल हो सकती है। सही बुखारी में इमाम बुखारी ने किताबुल ज़का में बाबु ज़कात इबिल में ऊँटों की ज़कात का जो निसाब है उसका उस बाब में एक हदीस जिक्र किए हैं। ये हदीस हजरत अबू सईद खुदरी से है
ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال ان اعرابيا سال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجره فقال ويحك ان شانها شديد فهل لك من ابل تؤدي صدقتها قال نعم قال فاعمل من وراء البحار فاعمل من وراء البحار فان الله لن يترك من عملك شيئا اخرجه البخاري في كتاب الزكاه باب زكاه الابل. इस हदीस का मफहूम है कि हजरत अबू सईद खुदरी का बयान है कि ये शख्स हिजरत से मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर एक बद्दू ने सवाल किया, अन्ना अराबियन साल, तो आपसे सवाल किया हिजरत के बारे में, तो आपने फरमाया वही हक इन शअना शदीद, तुम्हारा भला हो, हिजरत का मामला बड़ा संगीन है, बड़ा सख्त है, आसान नहीं है, हर कोई वतन छोड़े, अपना घरोबार छोड़े, मालो मना छोड़े और दौलत को खैर बात कह दे, दोस्त अहबाब को छोड़े, जहाँ बचपन जिसका बचपन गुजरा, जवानी गुजरी, उन तमाम चीज़ों उन पूरे माहौल को छोड़कर आना आसान नहीं। फिर आपने पूछा क्या तुम्हारे पास जहाँ तुम ऊँट वगैरह हैं, कहा बिल्कुल, क्या तुम उसकी ज़कात देते हो, कहा बिल्कुल ज़कात देता हूँ, अदा करता हूँ। तो आपने फरमाया समंदर के पार रहते हुए भी नेक अमल करते रहो, तुम्हें वही अजर मिलेगा जो हिजरत करके आकर जो लोग नेक अमल कर रहे हैं, तुमको भी वो अजर मिलेगा, तुम्हारी नीयत है, नीयत के मुताबिक अल्लाह तुमको अजर देगा, नेक काम करते रहो, दौलत दी है, साहिब निसाब हो तो ज़कात अदा करो, और तुम बालिग हो तो नमाज का अहतमाम करो, जो नेक काम तुम करोगे अल्लाह ताला उसका अजर तुमको देता रहेगा। इस हदीस में और भी बहुत सारे फायदे हैं जो इल्मी फायदे हैं, क्योंकि हमारे दर्स में हमें पता नहीं है कि वाकई में बहुत सारे लोग नए नए शरीक होते हैं, उनको दीन की बेसिक और बुनियादी बातों का इल्म नहीं होता, तो इल्मी नुकात उनके सामने बयान करने से उनको उनकी समझ में भी नहीं आती बहुत सारी चीज़ें, इसलिए उनसे आगे गुजरते हैं। एक और मसला यहाँ ज़िमनन अबू मोहम्मद अब्दुस्सत्तार अल-हम्माद हफ़िज़हुल्लाह रहा, जो शारह बुखारी हैं, जो हिदायतुल क़ारी के नाम से 10 जिल्दों में सही बुखारी की शरह लिखी है, तो ये सारे फवायद जो आपके सामने जिक्र कर रहे हैं, तो अक्सर और बेशतर फवायद उसी किताब के हैं, कुछ फवायद जो दूसरी किताबों के हैं ज़िमनन मैंने उसको दूसरी किताबों से भी इस्तेफादा किया है। मेरे कहे एक फ़ायदा ये भी इन्होंने जिक्र किया है, अगर किसी को इकामत हद के पेश नज़र सजा दी जा रही है, किसी ने चोरी किया है उसका हाथ काटा जा रहा है, किसी ने जिना किया है और गैर शादीशुदा है उस पर कोड़े बरसाए जा रहे हैं, किसी ने पाक दामन मोमिन ख़वातीन पर या किसी खातून पर इल्ज़ाम तराशी की है और बड़ी साबित हो गई तो उस पर कोड़े बरसाए जाएंगे, तो ये जो बज़ाहिर अगर ये चीज़ें जो हदूद की तनफीज है निफाज है, बज़ाहिर कोड़े बरसाए जाते हैं तो अज़ियत तो पहुँचती है, तो इकामत हदूद में जो तकलीफ दी जाती है ये जायज़ है, क्योंकि इससे मकसद तकलीफ देना नहीं है, शर व फसाद फवाहिश और मुनकरात का इंसदाद और बुराइयों की रोकथाम है। एक चोर का हाथ एक मर्तबा तमाम लोगों के सामने बरसरे आम काट दिया जाएगा, जिस किसी के दिल में भी वसवसा आएगा कि मुझे चोरी करना चाहिए वो हजार बार सोचेगा, माशरे में अमन अमान कायम होगा, हर तरफ खैर और भलाई आम हो जाएगी, लोग चैन और सुकून की नींद सोया करेंगे। जिन मुल्कों में इस्लामी हदूद का निफाज नहीं है वहाँ रातों को लोग चैन की नींद सो नहीं सकते, किसी भी वक्त अचानक घर का ताला तोड़कर अंदर लोग दाखिल होते हैं और पिस्तौल और बंदूक थामे हुए कहते हैं चलो बाहर, उनके हाथ पैर बांध के डाल देते हैं, घर के खजाने की चाबी निकालो, ट्रेजरी की चाबी निकालो, नहीं दोगे तो गोलियों से भून देंगे, अमन अमान कायम नहीं है,
चोर का हाथ काटा जाएगा, मुहारिबीन की सजा नाफिज कर दी जाएगी, तो वो माशरा वहाँ अमन अमान कायम होगा। बैरकैफ साथियों, दीनी भाई को इस्लामी माँ और बहनों, इस्लाम नहायत अमन अमान का दीन है। खैर खूबियाँ इस दीन के अंदर हैं। तो इस्लाम के इंसानियत नवाज खूबियों में से एक खूबी ये भी है, वो हमें इस बात की तालीम देता है कि हम किसी को अपनी ज़ात से तकलीफ और अजियत न पहुँचाएँ, मुकम्मल इससे परहेज करने की हमें तालीम दी जाती है। मैंने आपको बताया कि इमाम इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह ने एक बाब कायम किया है अपने सुनन इब्ने माजा में, बाबु मन बना फी हक़्हि मा यज़ुर्रु बिजारी। उसके ज़मीन में हज़रत उबादा बिन सामित की एक हदीस लाए हैं, वो कहते हैं कि अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा अल्ला ज़रर वला ज़िरार। हज़रत उबादा बिन सामित का बयान है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि न पहले पहल किसी को नुकसान पहुँचाए, न बदले के तौर पर नुकसान पहुँचाए। तो मालूम ये हुआ, ये हदीस भी ला ज़रर वला ज़िरार इस्लाम फिक्ही कवायद में से एक कायदा है, अजीम कायदा है। बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो अल्फाज के जरिए से ला ज़रर वला ज़िरार, देखने में इतना छोटा सा एक जुमला है लेकिन एक फिक्ही कायदा है, ये एक अजीम फिक्ही कायदा है। ये जवामिउल करीम में से अल्लाह के नबी को जो जवामिउल करीम अता किए गए थे, छोटे छोटे जुमलों के जरिए से बड़े अजीम शान मानी मारिफ और मफाहिम रखने वाले अल्फाज आपको सिखाए गए थे, अल्लाह की तरफ से इल्हाम किए गए थे, उनमें से एक ये भी है। तो इस हदीस में दीन इस्लाम का एक बुनियादी उसूली ज़ाब्ता ये बताया गया है कि हमारी ज़ात से, हमारे वजूद से, हमारी शख्सियत से, हमारे किसी भी किरदार से, हमारे किसी भी अमल से, हमारे किसी भी जुम्बिश और अदा और हरकत से किसी भी दूसरे मुसलमान को, चाहे आँख के इशारे से हो, जुबान से हो, हमज़ और लम्स के जरिए से हो, हाथ के और पैर के जरिए से हो, कागज़ और कलम के जरिए से हो, कोई भी हो, हमारा नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। मुसलमान मरंज किस्म का इंसान होता है, न खुद किसी को तकलीफ देता है, ना दूसरों से तकलीफ उठाने की उसके अंदर ख्वाहिश होती है। इस हदीस में दो अहम बातों की ताकीद की गई। पहली बात यह है कि कोई मुसलमान किसी मुसलमान को नुकसान पहुंचाने में पहल ना करे, किसी का कोई हक गसब ना करे, किसी पर इल्ज़ाम तराशी करके उसके इज्जत नफ्स को मजरूह ना करे। इश्क क्या हो जाती है, शक्कर रंजी क्या हो जाती है, इख्तिलाफ क्या हो जाता है, और कभी बहस व मुबाहसे में कोई आदमी दलील के तौर पर वो जीत जाता है तो दूसरा फरीक इंसानी उसको अपने सामने वाले को बदनाम करने के लिए जितने किस्म के वसाइल उसके पास हैं वो सब इस्तेमाल करके उसको बदनाम करने की कोशिश करता है। आजकल तो न जाने कितने किस्म के वसाइल जो इस वक्त सोशल मीडिया में लोग थोड़ी सी रंजिश हो गई तो इतना उसको फैला देते हैं कि पूछो मत। बल्कि यहाँ तक देखा गया है कि किसी गैर मुस्लिम लड़की की तस्वीर उस आलिम दीन के साथ लगाकर यूट्यूब में नशर की गई, जबकि वो उससे बरी था, और उसके बारे में फेमस किया गया कि इस लड़की के साथ इसके ताल्लुकात ये देख, उसके फोटो देख। आजकल फोटोशॉप में क्या क्या कुछ नहीं होता, बहुत कुछ होता है। तो मेरे भाइयों, ये सब इस्लाम में नाजायज है, हराम है। इस हदीस में दूसरी अहम बात ये की गई है, कोई शख्स नुकसान अगर पहुंचाए, पहले तो हम किसी को नुकसान न पहुंचाए, अगर हमें कोई नुकसान पहुंचाए, आपका कोई हक छीन ले तो उस पर ज्यादती करे तो उसका बदला लेना जायज है। शर्त है कि ज्यादती के मुताबिक, किसी ने आपको एक तमाचा मारा है तो तुम मुझे तमाचा मारते हो, सब्र करो। गया अपने सारे साथियों को लेके आया, एक बेचारा वो अकेला था, उसने एक तमाचा मारा था तो 10 साथी मिलके उसको इस कदर हाथों से लातों से पैर उसको मार के गिरा के बेहोश करके चले जाते। ये जुल्म है, ये जायज नहीं है। तो जब आदमी बदला लेने की सोचता है तो वो बदले के मुताबिक
बराबर बदला नहीं लेता। अगर ज्यादती हमसे होती है तो कल कयामत के दिन मजलूम से अल्लाह ताला उसका हक जालिम से मजलूम का हक दिलवाएगा। जिस कदर जालिम ने ज्यादती की है वहां नेकियों में पेमेंट होगा। या दुनिया में अगर माफी तलब नहीं की, अगर मजलूम ने माफ नहीं किया तो वहां पेमेंट कैसे होगा? शूरा की आयत नंबर 40 में अल्लाह का फरमान है, वो जज़ा उस सय्यतिन सय्यतुन मिथला, बुराई का बदला उसी जैसी बुराई से। फमन अफा व असलह फअजरुहु अलल्लाह, जो माफ कर दे और इसलाह करे तो उसका अजर अल्लाह के जिम्मे है। तो जब अजर माफ करने की सूरत में अल्लाह के जिम्मे है का मतलब है कि अल्लाह अपने शान करीमे के मुताबिक उसको नवाजेंगे, और ये अजर इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि मीजान में रखा नहीं जाएगा। अल्लाह अपने शान करीमे के हिसाब से देंगे। तो अगर कभी कोई आप पर जुल्म करे तो सब्र करें। इन्नमा युवफ्फा अस्साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, इन्नमा युवफ्फा अस्साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, सब्र करने वालों को अनलिमिट अल्लाह ताला बदला देंगे। तो मालूम ये हुआ कि लोगों के साथ जो भी हम मामला तय करें नर्म खुई के साथ, खुश गुफ्तारी के साथ, शीरी कलामी के साथ, प्यार और मोहब्बत की फजाओं में और फहमीदा तर्ज गुफ्तगू के साथ होना चाहिए। इस तरह हम लोगों के दिल जीत सकते हैं, इस तरह हम उनकी मोहब्बतों को पा सकते हैं, उनके शर से महफूज हो सकते हैं, और आप अपनी नेकियों के खजानों के सही मानों में हिफाजत भी कर सकते हैं। आपने नेकियाँ की और किसी को बुरा भला कहते रहे तो गिबत करते रहे तो आप एक तरफ नेकियां कर रहे हैं और उठा के किसको दे रहे हैं जिसकी गिबत आप कर रहे हैं। मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाली मोमिन का आला किरदार और अच्छे सच्चे मुसलमान के बारे में आए तो जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस आई हैं तो उन अहादीस की रोशनी में हमारा वजूद दूसरों के लिए सरापा रहम और करम का बाइस होना चाहिए, नफा बख्श होना चाहिए, आरामदेह होना चाहिए, राहत बख्श होना चाहिए, हमारी वजह से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, लोगों में सबसे अफजल, सबसे उम्दा, सबसे बेहतरीन शख्स कौन है? तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुन नासी अनफअहुम लिन्नास, लोगों में सबसे बेहतरीन वो है जो लोगों को फायदा पहुंचाए, अपने हुनर के जरिए से, अपने किरदार के जरिए से, अपने इल्म के जरिए से, अपने किसी भी नेकी के जरिए से, नेक काम के जरिए से दूसरों को फायदा पहुंचाए। किसी के पास माल और दौलत नहीं है, अच्छे बोल बोले, प्यार और मोहब्बत के साथ दूसरों के साथ पेश आए, ये भी सदका है। सही बुखारी की एक मशहूर रिवायत है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये हदीस मरवी है। इमाम बुखारी ने इस हदीस को दसियों मकामात पे नकल किया है। इसमें एक मिसाले मोमिन को खजूर के दरस से तशबीह दी गई है। मिसाले मोमिन को किससे तशबीह दी गई है? खजूर के दरस से। खजूर के दरस से खजूर और मिसाले मोमिन के दरमियान क्या ताल्लुक है? जिस तरीके से खजूर और खजूर की हर चीज, उसके दरख्त की हर चीज, खजूर का जो फल है उसकी अंदर मौजूद गुठली जो बीज है, बीज से लेकर हर चीज फायदामंद है, कोई भी चीज बेकार नहीं, हर चीज कारामंद, और खजूर में खैर ही खैर है, बरकत ही बरकत। मोमिन को एक सरसब्ज और शादाब दरख्त से तशबीह देने में राज पोशीदा है कि मोमिन भी खजूर के दरख्त की तरह उसका हर पहलू, उसका हर किरदार, उसका हर अमल, उसके हर जुम्बिश, हर अदा दूसरों के लिए कार आमद होती है, नफा बख्श होती है, राहत बख्श होती है, फायदा मंद होती है, उसका वजूद दूसरों के लिए रहम करम का बायस बनता है, सआदतमंदी का, दूसरों के सआदत के लिए वो अपनी राहत को कुर्बान करता है। तो मोमिन हमेशा दूसरों का भला करने वाला होता है, मोमिन हमेशा दूसरों का भला चाहने वाला होता है, मोमिन हमेशा दूसरों का कभी बुरा नहीं चाहता और बुरा नहीं करता, कभी बुरा नहीं सोचता दूसरों के बारे में,
हमेशा उसकी सोच मुस्बत अंदाज की होती है, कभी किसी के बारे में वो बदगुमानी नहीं करता। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस से साबित किया है कि ईमान और इस्लाम एक ही चीज के दो नाम हैं। ईमान और इस्लाम में बढ़ोतरी होती है, इजाफा होता है, तरक्की होती है, इसी तरह से आदमी का ईमान घटता भी है, कमी भी होती है। नेक कामों से आदमी का ईमान बढ़ता है, बुरे कामों से आदमी का ईमान घटता है। तो इस हदीस को उसके अलावा उसके बाद वाले जो बाब है बाब अय्युल इस्लाम में अफ़ल, अगले दर्स में हम इंशाल्लाह इस दर्स अगले दर्स में मुकम्मल करेंगे। इसके फवायद बहुत अजीम हैं, बहुत से वो पहलू जिनको आज के दर्स में अभी हमने जिक्र नहीं किया अगले दर्स में बयान करेंगे कि हमारी वजह से किस किस तरह से किस किस पहलू से किस किस हैसियत से दूसरों को अजियत पहुंचती है, उन तमाम चीज़ों से हमें अपने आप को बचाना चाहिए। अल्लाह से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको सच्चा ईमान नसीब फरमाए, खालिस तौहीद नसीब फरमाए और सच्चे ईमान और अकीदे पर अल्लाह ताला जिंदगी भर हमको साबित कदम रखे और मरते दम तक अल्लाह ताला हमको इसी मरते वक्त भी हमारे जुमा पर अल्लाह कलिमा जारी फरमाए। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك